नमस्कार, आप देख रहे हैं परमार्थ आवाज। ब्लॉक कायमगंज जिला फर्रुखाबाद क्षेत्र में बारिश और हवा ने ढाया कहर। 29 फरवरी की रात करीब 10 बजे हवा के साथ बारिश हुई। हवा और बारिश ने खड़ी गेहूं की फसलों को गिरा दिया, जिससे गेहूं की फसल में नुकसान हो गया। किसानों के उतरे चेहरे, फसलों का नुकसान देखकर किसान हुए मायूस। आपका नाम? सुरेंद्र सिंह। ये खेत किसका, आप ही का? हाँ जी। ये कैसे सब गेहूं गिर गया? बारिश से और आंधी से। मतलब बारिश आंधी के कहर से मतलब वो कि गेहूं सब बर्बाद हो गया। हाँ, सब बर्बाद। आपका नाम? दिनेश पाल। दिनेश पाल। ये खेत आप ही का है? नहीं, मेरे भाई का है। भाई का है। मतलब बारिश और पानी से मतलब वो काफ़ी नुकसान हुआ है। हाँ। फर्रुखाबाद ब्यूरो चीफ अनिल कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।